السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ہم نے ایک گورکھن کا قبر کھودنے والے کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کے خواب میں کچھ عورتیں آئیں اور ان میں سے ایک عورت خاموش تھی, تو اسے بتایا گیا کہ اس نے وصیت نہیں کی تھی اس لیے مرنے کے بعد بولتی نہیں. تو اب سوال یہ آیا کہ سر یہ وصیت کیا ہے, اور اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو ایک اور بات سمجھنی پڑے گی کہ وصیت میں اور وراثت میں فرق ہے, اور وصیت کے کچھ قانون ہیں اور وراثت کے کچھ قانون ہیں. ٹھیک ہوگی بات. اچھا, اللہ سبحانہ و تعالی سب کو صحت مند رکھے, لیکن یہ بات آپ کے سمجھانے کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص جو اس دنیا سے جانے والا ہو اس کے اوپر کسی کوئی واجبات ہوں, کوئی حقوق ہوں, اور ایسا کوئی دستاویز موجود نہیں ہے جس سے ان کے حقوق ثابت ہوتے ہوں, تو اس شخص پر ان حقوق اور واجبات کی وصیت کرنا واجب ہے. اس لیے پکڑ ہے اس کی کیونکہ تم نے حقوق العباد میں سے ایک عمل پہ ڈنڈی ماری ہے کہ تمہارے حق میں تمہارے پاس یہ ذمہ داری تھی کہ تم نے فلاں فلاں کی ذمہ داری پوری کرنی تھی, اور تم نے اس پر لوگوں کو مطلع نہیں کیا تاکہ لوگوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے. مثال کے طور پہ اس کو سمجھاتا ہوں میں آپ کو مثال سے, کہ ایک شخص سے اس نے کسی کا قرضہ دینا تھا اور اس نے اس کے بارے میں نہیں بتایا لوگوں کو. اب وہ مر گیا, کسی کو خبر ہی کوئی نہیں کہ اس کو کسی کو قرضہ دینا تھا. اس لیے ہمارے ہاں پاکستان انڈیا میں اور ایون امریکہ میں بھی میں نے بعض مساجد میں یہ چیز دیکھی ہے کہ گھر والوں میں سے کوئی شخص کھڑا ہو کے اعلان کرتا ہے میت کے دفن ہونے سے پہلے کہ اگر اس شخص کے ذمے کسی کا کوئی قرضہ تھا تو آج اب وہ ہم سے بات کر لیں. صحیح لوگ تو یہی کرتے ہیں تاکہ پھر ہم اس کی ڈیلنگ کر لیں ان کے دفن ہونے سے پہلے, اگر انہوں نے کوئی وصیت نہیں کی ہو. تو ان چیزوں کی وصیت کرنا لازم ہوتی ہے, یہ وراثت سے الگ معاملہ ہے, یاد رکھیں. اچھا, اس کے اندر صرف یہی نہیں ہے کہ آپ نے کسی کا قرضہ دینا ہو, مثال اس میں یہ بھی شامل ہے کہ آپ نے کسی کو رقم قرضن دی اور وہ بھی لینا ہو, یہ سب بھی تحریر ہو. تو آپ نے کسی سے قرضہ لیا اور اس قرضے کے بارے میں کوئی گواہ موجود نہیں ہے اور نہ ہی آپ نے قرضے کے بارے میں کوئی تحریر لکھی ہے, تو ایسی صورت میں آپ کا وصیت کرنا لازم ہوگا. جبکہ صاحب جائیداد کی طرف سے کچھ مال کے بارے میں وصیت کرنا جائز ہے, یعنی ایسا شخص جو اتنا مال رکھتا ہو کہ اس مال کو جائیداد کہا جا سکتا ہو, تو اس جائیداد کا ایک پورشن آپ وصیت کر سکتے ہیں, باقی جائیداد جو ہے وہ ورثاء میں تقسیم ہوگی. تو وراثت کے مسئلے میں وصیت کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ وہ تو اسلامی قوانین کے تحت بانٹا جاتا ہے. وہ لوگ جو غیر مسلم ممالک میں رہتے ہیں وہ اسلامی طریقے سے جو قریبی دارالافتاء ہوتا ہے, فتویٰ کمیٹیز ہوتی ہیں, قریبی مفتیان کرام ہوتے ہیں, ان سے رجوع کر کے اپنے تمام اثاثے ڈکلیئر کر کے وہ ان سے یہ تفصیلات لے لیتے ہیں کہ بچوں میں یہ جائیداد کیسے تقسیم ہوگی, اور اس کو ول کی صورت میں وہ لکھ لیتے ہیں لائرز کے ساتھ بیٹھ کے, اور اس پہ دستخط وغیرہ, گواہان وغیرہ سارے معاملے ہو جاتے ہیں. لیکن مسلم ممالک میں جہاں شریعت کا نفاذ ہوتا ہے, یہاں شرعی قوانین لاگو ہوتے ہیں, تو وہاں پر تو وراثت الگ معاملہ ہے, وصیت الگ معاملہ ہے. ٹھیک ہوگی بات. تو اب وصیت اس صورت میں کرنا جائز ہے بشرطے کہ اس شخص کے جو وارث پیچھے رہ جائیں گے ان کو اس مال کی ضرورت نہ ہو, اس مال کو آپ وصیت کر سکتے. تو اب جب آپ وصیت کرنے لگے نا اپنی جائیداد میں سے, اور آپ کو پتا ہو کہ ورثاء کے پاس اچھا خاصا مال انہیں ترکے میں مل جائے گا, تو ایسی صورت میں بھی آپ اپنی جائیداد میں سے 1/3 یعنی ایک تہائی یا اس سے کم اماؤنٹ کی وصیت کر سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ یہ میری جائیداد ہے, اس میں سے ایک تہائی 1/3 جو ہے وہ فلاحی کاموں میں, ویلفیئر میں, مساجد کی تعمیر میں, حج بدل کے کرانے میں, فقراء کو کھانا کھلانے, مختلف چیزوں میں آپ اس کو صرف کر سکتے ہیں 1/3 یا اس سے کم. تو جو شخص اپنے مال میں وصیت کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو وہ اپنی وصیت موت کے آنے سے پہلے لکھوا دے, اور اس کو معتبر بنانے پر توجہ دے, یعنی اس پر گواہ بنائے. اور اس کی وصیت کی پھر آگے دو قسمیں, ایک واجب وصیت, مثال کے طور پہ یہ وصیت کے دوسروں کا اس پر اور اس کا دوسروں پر کیا حق باقی ہے, جیسے قرضوں کی ادائیگی یا وصولی, خرید و فروخت کے معاملات ہو گئے, اچھا رقم اس کے پاس کسی نے امانتاً رکھوائی تھی تو
क्या क्या अमानतें इसके पास मौजूद हैं या लोगों के ज़िम्मे अपने हुकूक की वजाहत वगैरह, तो इस हालत में वसीयत करना वाजिब है ताकि इसके माल इसका जो वो महफूज रहे और ज़िम्मेदारी से भी वो ओहदा बरा हो जाए, क्योंकि हो सकता है उसकी मौत के बाद इसके वरसा और इनके हुकूक के मालिकान इनके माबैन कोई तनाज़ो हो जाए, कोई जो है वो मसला हो जाए, कोर्ट कचहरी के चक्कर हो जाए के बाद वाजे नहीं है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमाने मुबारक है बुखारी और मुस्लिम शरीफ कि जिस किसी मुसलमान को किसी चीज़ की वसीयत करनी हो तो इसके लिए वसीयत लिखे बगैर दो रातें गुजारना भी जायज़ नहीं है, जो उसके लिए है जिसके लिए वसीयत का लिखना लाजिम था, वाजिब था। तो और बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं ये और मुस्लिम शरीफ में भी रिवायत आती है, तो मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है। और दूसरी किस्म जो है वसीयत की वो वसीयत होती है जो मुस्तहब होती है, वाजिब नहीं होती, और ये हकीकत में सिर्फ़ एक आतिया होता है, जैसा कि किसी इंसान का अपनी मौत के बाद अपने एक तिहाई या इससे कम का अपने गैर वारिस रिश्तेदारों के लिए या किसी गैर रिश्तेदार के लिए वसीयत करना, या नेकी के कामों में जैसे सदका बराए फ़ुक़रा व मसाकीन या कोई फलाही काम, वेलफेयर वर्क, रफाही काम, मसलन मसाजिद की तामीर, मदारिस की तामीर हो गई, मुख्तलिफ इन चीज़ों की वसीयत करना ये मुस्तहब वसीयत है। और इसकी दलील खालिद बिन उबैद सुलमी ने नकल की है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने वफ़ात के वक्त तुम्हारे माल का तीसरा हिस्सा तुम्हारे लिए मुबाह किया है, जायज़ किया है कि 1/3 ऑफ़ योर वेल्थ यू कैन स्पेंड इन वसीयत, ताकि तुम्हारे आमाल सालिहा में इजाफा हो, ये तुम्हारे लिए ईसाल का ज़रिया हो जाए कि अगर तुम्हें अल्लाह ने मालदार बनाया है तो तुम अपने एक तिहाई माल में से अपने लिए ईसाल सवाब का ज़रिया कर सकते हो, बशर्ते कि उतना माल खर्च करने से वरसा के तरके पे उन पे अफेक्ट ना आए। अभी इंसान का असासा ही थोड़ा सा है, उसे पता है आगे जो वरसा हैं उन्हें इस माल की ज़्यादा ज़रूरत है बनिस्बत इसके कि उसे फलाही कामों में यूँ लगाया जाए, तो फिर ऐसी सूरत में वो ऐसा नहीं करेगा। और इमाम हैसमी ने मजमाउज़वाइद में इस रवायत की, इमाम तबरानी ने इस रवायत की, इसकी सनद हसन है, और इमाम अहमद ने अपनी मुसनद में अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस रवायत को नकल किया। और इसकी एक दलील हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो रवायत भी है जो सही हैन में यानी बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में, वो कहते हैं मेरी आयादत की, मैं बीमार था, इन्हें मक्के से हिजरत करने के बाद मक्के में वफात पाना नागवारा गुजर रहा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफरा के बेटे पे अल्लाह रहम फरमाए। मैंने अर्ज़ किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपने सारे माल की वसीयत कर दूँ? हुजूर ने फरमाया नहीं। मैंने अर्ज़ किया क्या दो तिहाई माल की? आपने फरमाया नहीं। मैंने कहा एक तिहाई माल 1/3 खैरात कर दूं? आपने फरमाया एक तिहाई माल खैरात कर दो, और एक तिहाई भी बहुत ज़्यादा है, बहुत है, अगर तुम अपने वारिसों को मालदार छोड़ो तो ये उन्हें मोहताज छोड़ने से ज़्यादा बेहतर है कि कहीं वो लोगों के सामने हाथ ना फैलाएं कि बाप के पास तो इतना माल था 1/3 दे दिया, वो भी अगर औलाद पर खर्च करता तो औलाद की ज़रूरतें थी। और बुखारी की एक और रिवायत के अल्फाज है कि मैंने कहा मैं वसीयत करना चाहता हूँ, मेरी सिर्फ एक बेटी है, तो मैंने कहा कि क्या मैं अपने आधे माल की वसीयत कर दूँ? आपने फरमाया आधा माल तो बहुत ज़्यादा है। मैंने कहा 1/3 की वसीयत, तिहाई की वसीयत कर दूँ? आपने फरमाया तिहाई भी बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ा हिस्सा है। तो रावी कहते हैं कि उन्होंने एक तिहाई माल की वसीयत की और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे जायज़ ठहराया, यानी 1/3 इज़ ओके, एक्सेप्टेबल। और ये बात भी जहन में रखें कि अगर कोई मुसलमान जो है इस मामले में कुछ करना चाहे तो ये कुछ गाइडलाइंस आपको दी जा रही हैं ताकि इस पर अमल दरामद करते हुए आप सही फ़ैसला कर सकें। तो वसीयत करने का हुक्म ये है कि अगर इसके वसीयत करने से कि वसीयत का माल निकाल कर बाकी वरसा में तकसीम करेंगे तो वरसा तंगदस्त हो जाएंगे, तो बेहतर है कि वसीयत ना करें, वरना इसके लिए वसीयत करना मुस्तहब है, अजीम अजर व सवाब का काम है। और शरान इसकी मकदार ये है कि बंदा अपने माल में से 1/3 हिस्से की वसीयत कर सकता है, एक तिहाई से ज़्यादा की वसीयत मोतबर नहीं है। इसी तरह जो शख्स पहले से ही विरासत का हकदार बन रहा हो उसके लिए की गई वसीयत भी मोतबर नहीं होती। अलबत्त अगर किसी शख्स ने एक तिहाई से ज़्यादा की या किसी वारिस के लिए वसीयत की और उसके फौत होने के बाद तमाम वरसा तिहाई से ज़्यादा या वारिस के लिए की गई वसीयत नाफिस करने की इजाज़त दे दें और वो सब इजाज़त देने के अहल भी हों तो ये वसीयतें भी काबिल अमल होंगी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम की रिवायत है,
कि आदम का बेटा यानी कि इंसान मेरा माल करता है, माली माली, मगर तुम्हारे माल से वो है जो तूने खा लिया वो ख़त्म हो गया, और जो पहन लिया वो पुराना हो गया, जो राह खुदा में खर्च किया वही बाकी रहा। तो वसीयत की अहमियत से मुतालिक बुखारी शरीफ में जो रिवायत आती है वो सही बुखारी में किताबुल वसाया में आती है कि किसी मुसलमान के लिए मुनासिब नहीं कि इसके पास कोई काबिल वसीयत चीज़ हो और वो वसीयत लिखे बगैर दो रातें गुजार लें। और एक और हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन इब्ने माजा किताबुल वसाया में हदीस आती है कि जो वसीयत करने के बाद फौत हुआ वो सीधे रास्ते और सुन्नत पर फौत हुआ और उसकी मौत तकवे और शहादत पर हुई और इस हालत पे मरा कि उसकी मगफिरत हो गई। इसी तरह अल जौहरतुन नैयरा में आता है कि वसीयत कुरान और सुन्नत की रोशनी में जायज़ है, गैर वारिस के लिए वसीयत करना वाजिब नहीं मुस्तहब है। वारिस के लिए वसीयत दुरुस्त नहीं है क्योंकि उसको तो ऑलरेडी विरासत में से तरका मिलेगा। हाँ, अगर वसीयत करने वाले शख्स की वफात के बाद वरसा पीछे रह जाने वाले वो लोग जिन्हें विरासत में से हिस्सा मिलेगा वो इसकी इजाज़त दें जबकि वो तंदुरुस्त यानी शरई तौर पर जहनी मरीज ना हो और बालिग हो, तो वारिस के लिए की गई वसीयत भी काबिल अमल होगी क्योंकि वारिस के लिए वसीयत की ममानियत वरसा के हक की वजह से थी, तो इनकी इजाज़त के साथ जायज़ हो जाएगी। और एक तिहाई से ज़्यादा की वसीयत भी दुरुस्त नहीं मगर ये कि वसीयत करने वाले की वफात के बाद वरसा इसकी इजाज़त दे दें जबकि वो तंदुरुस्त यानी शरई तौर पर जहनी तवाज़ुन उनका दुरुस्त हो और वो बालिग हो। सो अल जौहरतुन नैयरा किताबुल वसाया जिल्द नंबर 2 सफ़ा 366-367। यानी कहने का मकसद है, मिसाल के तौर पे एक शख्स है, उसके कई बच्चे हैं, उसकी एक बेटी है जो बहुत उम्र को पहुंच गई है, शादी नहीं हुई, बच्चे भी कोई नहीं है, उसको ये डर है कि पीछे जो बाकी औलाद रह गई है वो उसका ख्याल रखेगी नहीं रखेगी पता नहीं, तो उसको एक ऐसा सेटअप करके दे दे या कुछ ऐसी चीज़ें उसके नाम कर दे जिसकी वजह से फिर उसका मामला खुद कफीली से चलता रहे, वो किसी पे डिपेंडेंट ना हो और बाकी लोग भी इस तरह के हों कि उनके एक तो लालच होती है ना, लालच को परे रखे, उन्हें ज़रूरत ना हो, तो लालच तो गुनाह है, एक इसलिए जो है लालच से मना किया गया क्योंकि लालची इंसान का पेट कभी नहीं भरता। तो ऐसी सूरत में फिर वो अगर उसे कोई चीज़ दे दे, अच्छा एक चीज़ होती है हिबा करना, अपनी ज़िंदगी में तोहफ़ा दे देना वो हिबा होता है कि भाई मेरा माल है मैंने इसमें से तोहफ़ा दे दिया किसी को, वो एक और चीज़ होती है। वसीयत करना और चीज़ होती है, वसीयत का इतलाक़ किसी के मरने के बाद होता है, ज़िंदगी में नहीं होता। तो बाहरी शरीयत में आता है कि वसीयत करना जायज़ है कुरान से, हदीस से, इजमाए उम्मत से इसकी मशरूयत यानी जायज़ होने का सबूत मिलता है। हदीस में वसीयत करने की तरगीब दी गई है, वसीयत करना मुस्तहब है जबकि इस पर हुकूक़ अल्लाह की अदायगी बाकी ना हो। मुस्तहब यह है कि इंसान अपने 1/3 माल से कम में वसीयत करे, ख्वाब वरसा मालदार हों या फ़करा, जिसके पास माल थोड़ा हो इसके लिए अफजल यह है कि वो वसीयत ना करें जबकि इसके वारिस मौजूद हों, और जिस शख्स के पास बहुत माल हो उसके लिए अफजल यह है कि वो अपने 1/3 से ज़्यादा की वसीयत ना करें। बाहर शरीयत जिल्द नंबर 3 हिस्सा नंबर 19 सफ़ा 937-938। और साथ साथ बाहर शरीयत में जिल्द 3 सफ़ा हिस्सा 19 के पेजेस 938-939 पर ये इबारत भी आती है कि वसीयत 1/3 माल से ज़्यादा की जायज़ नहीं है मगर ये कि वारिस अगर बालिग है और नाबालिग या मजनून नहीं, दीवाने नहीं, पागल नहीं, और वो वसीयत करने वाले की मौत के बाद 1/3 माल से ज़ायद की वसीयत जायज़ कर दें तो सही है। वसीयत करने वाले की ज़िंदगी में अगर वारिसों ने इजाज़त दे दी तो इसका एतबार नहीं किया जाएगा, उसके मरने के बाद इजाज़त देनी इसका एतबार होगा, और वसीयत करने वाले की मौत के बाद इजाज़त ये मोतबर है। तो मज़ीद वारिस के लिए वसीयत से मुतालिक इसी में है कि अहनाफ के नज़दीक वारिस के लिए वसीयत जायज़ नहीं मगर इस सूरत में जायज़ है कि वारिस इसकी इजाज़त दे दें और ये इजाज़त मूसी की हयात में मुतबर नहीं, यानी वसीयत करने वाले की ज़िंदगी में उसका एतबार नहीं, यहाँ तक कि अगर वारिसों ने वसीयत करने वाले की ज़िंदगी में इजाज़त दी थी फिर भी उन्हें वसीयत करने वाले की मौत के बाद रुजू करने कर लेने का हक़ होगा। तो वसीयत उस काम को कहते हैं जिस पर अमल करने का हुक्म मौत के बाद हो, यानी उस काम पर अमल ज़िंदगी में नहीं बल्कि मौत के बाद हो।
मसलन अगर कोई शख्स इंतकाल के वक्त ये कहे कि मेरे मरने के बाद मेरी जायदाद में से इतना माल या इतनी ज़मीन फ़लाँ शख्स या फ़लाँ दीनी इदारे या मुसाफिर खाने या यतीम खाने को दे दी जाए, तो ऐसा कहना वसीयत कहलाती है। वसीयत को दो गवाहों की मौजूदगी में तहरीर करना चाहिए ताकि बाद में कोई इख्तलाफ ना हो। शरीयत इस्लामिया में वसीयत का कानून बनाया गया है ताकि कानून मीरास की रूह से जिन अजीज़ों को मीरास में हिस्सा नहीं पहुंच रहा वो मदद के मुस्तहिक हैं तो उन तक माल पहुंचाया जा सके। वसीयत का एक इम्प्लीमेंटेशन, इसकी जो है ना एक फ़वाद में से एक फ़ायदा ये है कि वो जो मीरास के हकदार नहीं हैं लेकिन उन्हें माल की ज़रूरत है तो वसीयत के ज़रिए उनकी मदद की जा सकती है। और बाकी कवानीन इससे मुतालिक वो मैंने आपसे जिक्र कर दिए हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको वसीयत का मसला, इससे आपको मीरास का मसला और इससे आपको तोहफे का मसला ये अलग अलग समझ में आ गया होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।